जी वेलकम बैक स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। तीसरा सेशन है। इस वक्त मैं दावत दूंगा स्टूडेंट नजमुल निसा मुबीन वल्द ज़फ़र हमायूं। मुबीन बेटा आ जाएं अगर आप टेस्ट के लिए रेडी हैं तो। शाबाश। दूसरी बुक इधर है, यही ले आई हैं। चलें ठीक है। मुबीन बेटा आपका बड़ा टॉप स्कोर रहा है पिछली दफ़ा भी, पिछले टेस्ट वगैरह के अंदर भी। इस दफ़ा कितना स्कोर आएगा आपका? 60 अबव ही होगा। पिछली दफ़ा भी 60 अबव ही था, दोनों दफ़ा ही। ठीक है जी, तीसरा टेस्ट है मुबीन का। मुबीन बेटा आपसे एक सवाल मैंने पूछना है। मुझे बताएं सम फार्मूला क्यों इस्तेमाल होता है? सर इसको हम एक्सेल में यूज़ करते हैं। यस। ताकि जितने भी सेल्स में हमने वो अपने डाटा दिया उसको हम ऐड कर सकें। और इसका फार्मूला ये होता है कि इज इक्वल टू लिख के फिर हम सम लिखते हैं और आगे ब्रैकेट पुट करते हैं। ब्रैकेट में जिस सेल से लेके दूसरे सेल तक हम उसको कर लेते हैं सिलेक्ट और आगे ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करें तो वो उसका समीशन मिल जाता है। हाँ लेकिन ये ऐड वाला नहीं आपने बोलना था, आपने जमा वाला बोलना था लफ्ज़। ये जमा का फार्मूला है, जमा करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। आई थिंक थ्योरी में मसला हो गया, लेकिन आपको आता है, पता है। ठीक है, रकमों को जमा करने के लिए, मतलब जितनी रकमें जो है वो उनको आपस में मल्टीप्लाई करने के लिए। रेडी हैं तो ठीक है, फिर बैठें। शाबाश, ये आपका क्वेश्चन सही है, ओके है। ठीक है जी, फोकस करें। मुबीन इस दफ़ा हमें क्या स्कोर देती है? शाबाश। तीसरा ये टेस्ट है, बॉटम रो का टेस्ट है। सिक्सटी टू, वेरी गुड, शाबाश। ये लॉन्ग में लिखा है बेटा आपने? यस, 62 हम नोट करते हैं। और टाइम स्पेंड किया है आपने 1 मिनट 3 सेकंड, रीज़नेबल है। फिर 23 आपकी मिस्टेक थी, तमाम आपने मिस्टेक्स ठीक की हैं। वेरी गुड बेटा, ठीक है, उठ के आ जाएं। शाबाश। लेकिन पिछली दफ़ा आपका 63 था, थोड़ा सा कम हो गया है बेटा। ऊपर जाने की बजाय मुझे जो है वो उम्मीद थी कि शायद 64 होगा या 65 होता है, इससे ऊपर आप जा सकती हैं। लेकिन मुश्किल रो थी, बॉटम रो सिर्फ जो है वो इसमें यूज़ हो रही थी। अगली दफ़ा आपका जो है वो मेन स्कोर हमारे सामने आएगा, जो कि ऑल कीबोर्ड पर होगा। ये ज़्यादा बेस्ट होगा इंशाल्लाह। शाबाश, शाबाश आपकी बनती है, और आपकी ट्रॉफी भी बनती है अगर और कोई बच्चा आपको बीट नहीं करता इस बैच के अंदर। ठीक है जी, थैंक यू, टेस्ट हो चुका है।